हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज के मेरे चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप डाबर हनी टच मधुवाड़ी के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे, तो कृपया आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो डाबर हनी टच मधुवाड़ी बिना डॉक्टर के पर्चे द्वारा मिलने वाली आयुर्वेदिक दवा है जो मुख्यतः खांसी के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं आयुर्वेदिक कफ रेमेडी विथ हनी। खांसी के लिए हनी युक्त आयुर्वेदिक औषधि, ये हनी टच मधुवाड़ी है जो कि खांसी के लिए हनी युक्त औषधि है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये 95 रुपये की बनती है और डाबर कंपनी के द्वारा बनाई गई ये मेडिसिन है। बहुत ही पुरानी मेडिसिन जो कि काफ़ी लंबे समय से आ रही है मार्केट में और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके कंपोजिशन की, तो कंपोजिशन में इसमें दालचीनी, सीतोपलादी सभी चीज़ें जो आयुर्वेदिक मात्रा में आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ इसमें मिली हुई हैं। और आप देख सकते हैं इसके प्रिकॉशन, तो यहाँ प्रिजर्वेशन आप देख सकते हैं, तो सोडियम मेथाइल परबेन आईपी, सोडियम बेंजोएट आईपी, पोटेशियम सार्बेट। अब इंडिकेशन की बात करें तो यहाँ पे दिया गया है कि रिलीफ फ्रॉम कफ एंड कोल्ड यूजफुल इन स्टोर थ्रोट, ये दिया गया है। और डोजेस की बात करें तो एडल्ट जो है उन्हें 1 चम्मच इसमें दिया गया है, 1 टीस्पून थ्रिस ए डे, दिन में 3 बार इसे लिया जाना चाहिए सर्दी और खांसी के लिए। ये और भी चीज़ों में फ़ायदा करता है, आपके अंतर्निहित स्टेमिना के, मतलब जैसे जो कफ वाली प्रॉब्लम हो जाती है आपको बार बार ठंडी में सर्दियों में, वहाँ पे इसका प्रयोग आप करते रहें, जिससे मतलब सर्दी खांसी हुई है तो तुरंत आप इस हनी टच मधुवाड़ी का प्रयोग करके उसका इलाज आप कर सकते हैं खुद से। इसको 1 चम्मच सुबह और दोपहर और शाम को आपको प्रयोग करना है। पानी के साथ, गुनगुने पानी के साथ आप इस मधुवाड़ी का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि सर्दी खांसी में बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिला है। और यह इसका साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका साइड इफ़ेक्ट कुछ नहीं होता है, नहीं देखने को मिला है। स्तनपान कराने वाले महिला को भी दे सकते हैं, गर्भवती महिला को भी दे सकते हैं और बच्चों को भी दे सकते हैं। इसका साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिला है। और जो बच्चे छोटे हैं उन्हें मात्रा में कम देना पड़ता है, और जो इन्फेंट्स बच्चे हैं उन्हें नहीं दिया जा सकता है। और यूज करने के बाद इसे टाइटली आप बंद करके इसको अच्छे से रख दें। सावधानी यही बरतनी है आपको इस हनी टच मधुवाड़ी का प्रयोग करने के बाद। तो ये थी हनी टच मधुवाड़ी के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप सेंड कर सकते हैं। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।